आज मैं बनाने जा रही हूँ चावल के आटे का चीला, जिसमें मैंने ऐड किया है शिमला मिर्च, प्याज, हरी धनिया, गाजर घिस के और अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च, अजवाइन, थोड़ा सा जीरा और नमक। और इसको अब हम तवे पे थोड़ा सा तेल डाल के फैलाएंगे और पलट लेंगे। और इसके बाद ये अच्छे से पक जाए, इसके लिए मैंने इसको कुकर के ढक्कन से ढक दिया है ताकि खूब अच्छे से पक जाए, बिल्कुल भी कच्चा ना रहे। और कुकर के ढक्कन से ढकने के बाद इसमें स्टीम बनती है, स्टीम से वो अच्छे से पक जाता है। और इसके बाद चावल के आटे का चीला तैयार है, जिसे हम टमाटर की चटनी के साथ सर्व करेंगे। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।